जब तलवारें दीवारों पर टंगी रह जाएं और सिंहासन पर धूल जम जाए, तब भी कुछ दिल ऐसे होते हैं जो आखिरी सांस तक राजा बने रहते हैं। ये कहानी है राजा समर सिंह की। आखिरी राजा। कभी इस किले में जश्न गूंजते थे, ढोल रणभेरी और गगनभेदी नारे, राजा समर सिंह की जय हो। हर गली हर जन उन्हें भगवान मानता था। लेकिन जैसा हर महान कहानी में होता है, यहाँ भी एक विश्वास था जो धोखा निकला। राजा के सबसे करीबी मंत्री ने ही उन्हें धोखा दिया, सिंहासन छीन लिया और तलवार की जगह बंदूकें रख दी। अब राज सिंहासन पर नहीं, बंदूकों की नोक पर चलेगा। राजा समर सिंह सब कुछ हार गए थे, पर उनके अंदर का राजा अभी भी जिंदा था। हर दिन वो पुरानी तलवार को देखते और खुद से कहते, राज्य छिन गया पर मेरा फर्ज अब भी जिंदा है। उसी वीराने में रोज एक चुलबुली सी बच्ची आती, गौरी। न राजा को राजी थी कहने से, न खुद को साधारण मानती थी। वो कहती, दादू राजा आज फिर तलवारों की कहानी सुनाओ न। राजा मुस्कुराते। पहली बार उनकी आंखों में चमक लौटती। धीरे धीरे अब वो सीख रही थी तलवारें उठाना और अन्याय से लड़ना। राजा ने कहा, राजा वो नहीं जो सोने का मुकुट पहनता है, राजा वो होता है जो डर के आगे डट जाता है। तू भी एक दिन इस मिट्टी की रानी बनेगी अपने हक से। फिर एक दिन खबर आई, गाँव के बच्चों को जबरन मजदूरी के लिए उठा लिया गया है। गौरी का छोटा भाई भी लापता था। राजा समर सिंह ने एक बार फिर तलवार उठाई। पुरानी हड्डियां थी पर इरादा अब भी फौलादी। उन्होंने खुद से कहा, एक आखिरी युद्ध, एक आखिरी फर्ज बाकी है। बरसों बाद किले की चुप्पी टूटी। समर सिंह फिर से दौड़े, फिर से लड़े। तलवारें चली, घोड़े दौड़े, खून बहा, लेकिन बच्चों को आजादी मिल गई। राजा का शरीर अब थक गया था, पर उनकी आंखों में सुकून था। गौरी उनके पास बैठी थी। राजा ने उसकी आंखों में देखा और कहा, जा अपना राज्य बना ले। गौरी ने आंसुओं में मुस्कुराते हुए कहा, मैं बनूंगी रानी नहीं क्रांति। राजा चले गए, पर उनकी कहानियाँ नहीं, उनकी तलवारें नहीं, उनकी रानी। अब क्रांति बन चुकी थी। राज्य छिन सकता है, नाम मिट सकता है, पर विचार वो पीढ़ियां बना देते हैं।